Okay, so in this video, I'll share the experience of my first day of house job, a 24-hour call in the pediatric emergency department. Hey friends, welcome back to the channel. If it is your first time visiting here, my name is Zirek and I'm a junior doctor working in Lahore, Pakistan. In this episode of Hospital Stories, I'll share the experience of my first day of house job. It was a shift of 24 hours in the pediatric emergency department. I chose pediatric medicine as my first rotation of house job, as I explained in my previous video. If you haven't checked that out, check that out. I will link that up. So, pediatric department is further divided into pediatric medicine and pediatric surgery. In pediatric medicine, you treat all of those patients who are under the age of 15 years and that can be treated with medicine. They don't require any surgery. And in pediatric surgery department, all of the patients who have some surgical abnormalities, and if their treatment requires surgery, they go in pediatric surgery department. Like if a patient has cleft lip or cleft palate, so it is obvious that their treatment is surgery. Or if a patient have hernia who is under the age of 15 years, scrotal sac or femoral hernia, all of those problems require surgery, so they go into pediatric surgery department. I chose pediatric medicine as my first rotation of house job, not pediatric surgery. So all the cases and all the diseases that involve pediatric medicine, I will discuss in this video. So first day of house job is always a memorable experience for all the doctors who start practicing medicine. Same mere liye bahut zyada memorable tha. It was 16th of September, Thursday, and my 24-hour ki call thi in the pediatric emergency department. So what happened is ke main 8 am ke around chala gaya pediatric emergency department. It was my first day, mujhe bilkul koi idea nahi tha ke how things work in the emergency department, and I just go there aur takriban 9 am ke around patient ka flow aana start ho gaya tha. Udhar kafi sara seniors doctor the. It was a team of like 3 pgrs, postgraduate resident, and 4 हाउस ऑफिसर्स थे, जिनमें से मैं था और मेरा फर्स्ट डे था. जो 3 और हाउस ऑफिसर्स थे वो काफ़ी सीनियर थे, उनकी ऑलमोस्ट रोटेशन एंड होने वाली थी. सो दैट वॉज माई फर्स्ट डे. अब मैं उधर पीडियाट्रिक एमरजेंसी डिपार्टमेंट में गया हूँ, एंड अराउंड 9 AM, 8 AM ऑनवर्ड्स पेशेंट आ रहे थे, वो माइल्ड डिजीज़ के साथ आ रहे थे. हॉस्पिटल में अक्सर ऐसा होता है कि पेशेंट को पता ही नहीं होता कि उन्होंने जाना कहाँ है, तो वो माइल्ड डिजीज़ के पेशेंट को मोस्टली OPD में जाना चाहिए, लेकिन वो इमरजेंसी में आ जाते थे. सो वहाँ के डॉक्टर्स उनको सिंपली ड्रग प्रिस्क्राइब करके ना उनको डिस्चार्ज कर देते थे कि वो कहें कि आप नहीं पीडियाट्रिक OPD में जाएँ, फिर वो वहाँ से OPD में जाएँ, तो दैट क्रिएट अलॉट ऑफ हसल. और वहाँ पर मोस्टली डॉक्टर्स यूज टू थे कि अगर पीडियाट्रिक इमरजेंसी में भी सिंपल माइल्ड डिजीज़ OPD वाले केसेज आ रहे हैं, तो वो उनको वहाँ ट्रीट करके डिस्चार्ज कर रहे थे. सो 8 AM टू 9 AM ये और तो पेशेंट आते रहे माइल्ड डिजीज़ के साथ, उनको डिस्चार्ज करते रहे. एट 9 AM मुझे एग्जैक्ट याद है एक पेशेंट आया है. एक पेशेंट के अटेंडेंट्स थे, लाइक एक फादर थे उसके और उसके अंकल थे, और वो एक उन्होंने बच्चे को उठाया हुआ है, वो बड़ी तेज़ी से भागते हुए आए हैं इन द एमरजेंसी रूम, और आके उन्होंने कह के डॉक्टर साहब ये मेरे बच्चे को देखें, ये डॉक्टर साहब इस पेशेंट को देखें. तो मैं अब उधर साइड पे खड़ा होकर देख रहा हूँ ये सारा सिनेरियो. सो वो कोई आई थिंक 10-12 साल का बच्चा था, और उसको ना वो अनकॉन्शियस है बिल्कुल, शलवार कमीज उसने पहनी, और वो बच्चा ना बहुत मतलब डर्टी सा लग रहा है, मिट्टी लगी है उसके फेस पे, टांगों पे, कपड़ों पे, ऐसा लग रहा था जिससे मिट्टी में गिरा वगैरह होना, इस टाइप का वो लग रहा था. तो वहाँ के जो थे पीजा, वो फ़ौरन उन्होंने उसको एक बेड पे लिटाया. सो इन द पीडियाट्रिक एमरजेंसी रूम में लेफ्ट साइड पे ही 4 बेड्स होते हैं, उन 4 बेड्स पे जो पेशेंट्स को अर्जेंट या इनिशियल मैनेजमेंट चाहिए होती है उनको वहाँ पर लिटाया जाता है. तो उन्होंने उस पेशेंट को फ़ौरन उस बेड पर लिटाया, एंड एक PGR थे, उन्होंने फ़ौरन जाके ना उसको चेक करना स्टार्ट किया, एंड मैं वहाँ पर ऑब्जर्व कर रहा हूँ, देख रहा हूँ. तो उन्होंने मुझे कहा कि फ़ौरन इसका हार्ट रेट चेक करो. सो आई हैड दिस स्टेथोस्कोप विद मी, मैंने फ़ौरन इस स्टेथोस्कोप को लगाया और उसका मैंने हार्ट बीट चेक की, तो मुझे ना उसकी हार्ट बीट नहीं फील हुई. तो उन्होंने फ़ौरन उसका CPR स्टार्ट किया. वो फेस पे उन्होंने एम्बू बैग लगाया है, और 3:1 के रेशो से वो CPR कर रहे हैं और उसको एम्बू बैगिंग कर रहे हैं. तो आई थिंक 5 मिनट्स ये इनिशियल हमने मैनेजमेंट किया, और उसके बाद दोबारा हार्ट रेट चेक किया. बीच में ना हार्ट रेट वक्फे से चेक करी जा रहे हैं, मुझे वो कही जा रहे हैं कि इसका हार्ट रेट दोबारा चेक करो, चक्कर मैं चेक करी जा रहा हूँ, लेकिन हार्ट रेट नहीं फील हो रहा. तो इसी दौरान जब 5 मिनट गुजर गए हैं, तो जो दूसरे डॉक्टर्स थे उन्होंने उसके फादर के साथ जो के फ्रेंड थे उनसे हिस्ट्री ली के पेशेंट को क्या हुआ है, क्या मसला हुआ इसको. तो उन्होंने बताया कि इसको ना इलेक्ट्रिक शॉक लगे, इसको बिजली का करंट लगा, और हमने ना इसको फटाफट मिट्टी डालते थे इसके ऊपर, और मिट्टी में इसको इधर उधर लिटाया ताकि थोड़ा बेहतर हो जाए. और अब हमें समझ नहीं आई कि इलेक्ट्रिक शॉक लगा तो मिट्टी में क्यों लिटा रहे हैं, पता नहीं क्या इलाज करना चाह रहे थे वो वहाँ पर. सो 5 मिनट CPR किया उसका, उसके बाद
CPR 15 मिनट तक करना होता, तो हम प्रोलोंग करके उसको 15 मिनट पे ले गए। बीच में उस पेशेंट की ECG भी चेक की, तो ECG में कुछ नहीं, हार्ट एक्टिविटी नहीं शो हो रही थी, तो द पेशेंट वाज रिसीव डेड, उसको डिक्लेयर कर दिया जो PGR थे। एंड ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था डेथ का, वर्किंग एज अ डॉक्टर, के मेरे सामने भी पेशेंट आया और उसको CPR करके बचाने की कोशिश किया, लेकिन वो रिसीव ही डेड हुआ था। कि जब वो आया था तभी उसकी हार्ट रेट नहीं थी, हमने उसको रिसेसिटेट किया कि वो शायद उसका हार्ट रेट आ जाए, लेकिन वो नहीं आया 15-20 मिनट भी CPR करने के बाद। हिस्ट्री यही थी कि पेशेंट को घर के पास कहीं पर करंट लगा, और जब लोगों को पता लगा कि उसको करंट लगा, तो उन्होंने उसको मिट्टी वगैरह फेंकी उसके ऊपर या मिट्टी में लिटाया, इस तरह कुछ किया हुआ था उन्होंने, इसी वजह से उसके कपड़े फुल मिट्टी वगैरह लगी हुई थी उसको। लेकिन वो फिर बाद में पेशेंट को किसी तरह करंट जब लगना बंद हो गया, वो उसको हॉस्पिटल उठा के ले आए, और उसको हमने इनिशियल मैनेजमेंट की ट्रीटमेंट की, लेकिन उसको कोई रिकवरी नहीं हुई, और उसको फिर डिक्लेयर कर दिया कि द पेशेंट वाज रिसीव डेड। तो ये दैट वाज द फर्स्ट पेशेंट। उसके बाद कोई घंटा गुजर गया दोबारा, उसके बाद दोबारा एक पेशेंट आया, इसी तरह उसके कोई फैमिली के अटेंडेंट्स थे, कोई 7-8 लोग थे, और एक था कोई मामू या चाचू, उसने बच्चे को इस तरह हाथ में उठाया हुआ था और वो भागता हुआ है एमरजेंसी में। तो जैसे ही हम लोग एमरजेंसी में फुल अलर्ट बैठे होते हैं, जैसे ही कोई आता ना हम फ़ौरन उठ के देखते हैं क्या हुआ, तो वैसे भागता हुआ लेके आया पेशेंट को, और आके उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब इस बच्चे को देखें, डॉक्टर साहब इस बच्चे को देखें। तो फौरन उस बच्चे को भी वहाँ बेड पे लिटाया, और बेड पे लिटा के द फर्स्ट थिंग वी डू इसके हम हार्ट रेट चेक करते हैं, हार्ट रेट है कि नहीं। अब वो जैसे ही पेशेंट आया, वो जो अटेंडेंट था वो उस पेशेंट को लिटा के बहुत गैस्प करने लग गया, पता नहीं कहाँ से वो भाग के आ रहा था। और उसके कोई 3-4 मिनट बाद ही कोई 5-6 और अटेंडेंट आ गए, उसमें एक पेशेंट की मदर थी, उसके फादर थे, फिर कोई चाची वगैरह इस तरह के रिश्तेदार थे। एंड उसकी मदर ने ऊंची ऊंची आवाज़ में वो क्राई करना स्टार्ट कर दिया कि किसी तरह मेरे बच्चे को बचा लें। तो दैट वाज अ वेरी ड्रेडफुल और ग्लूमी इन्वायरमेंट एट दैट मोमेंट। वहाँ पर और भी जो पेशेंट थे या सब डॉक्टर्स थे, वो सारे अटेंटिव हो गए थे उस पेशेंट की तरफ, और वो उस पेशेंट को भी फ़ौरन क्या नाम है उसकी हार्ट रेट चेक की। मेरा फर्स्ट डे था, तो मुझे मोस्टली बेसिक काम कह रहे थे कि हार्ट रेट चेक करो, उसकी ये करो। तो वो PGR थे और मैं था, हम दोनों एक उस पेशेंट पे चले गए, मैं उसकी हार्ट रेट चेक की इनिशियली, तो नहीं फील हुई थी उसकी हार्ट रेट नहीं थी। तो PGR ने उसका थोड़ा CPR किया, और CPR करते हुए उन्होंने जब उसका मुंह चेक किया, तो उसके मुंह से थोड़ा सा पानी आ रहा था। तो वो फिर उन्होंने कहा फ़ौरन ना NG ट्यूब होती है, उससे जाके हमने सक्शनिंग की उसकी, सक्शनिंग मशीन होती है उसके साथ NG ट्यूब लगा के वो उसके इंसर्ट की, और थोड़ा सा फ्लूइड सक किया उसका, तो काफ़ी फ्लूइड था। इसी दौरान हिस्ट्री ली मैंने, वो मोस्टली CPR कर रहे थे और मैं हार्ट अटैक चेक कर रहा था। तो दूसरे डॉक्टर्स ने हिस्ट्री ली कि पेशेंट को क्या हुआ है, तो उन्होंने कहा कि घर में ना वॉशरूम में नहा रहा था बच्चा, तो उसी पानी में डूब गया शायद, और बच्चा काफ़ी छोटा था, 2-3 साल का था, इतनी ज़्यादा उसकी एज नहीं थी। तो अब वो वहाँ पर ग्लूमी इन्वायरमेंट, आधे उसके अटेंडेंस कहने किसी तरह बच्चे को बचा लें, और हम लोग उसका पहले NG ट्यूब से जो पानी उस चला गया था उसके फेफड़ों में, उसको थोड़ा सक किया, उसके बाद CPR कर रहे हैं, लेकिन बच्चे की हार्ट रेट नहीं आ रही। फिर एड्रेनालिन बच्चे को लगा दिया कि उसकी हार्ट बीट किसी तरह आ जाए, हार्ट आ जाए उसका, उसका भी हार्ट नहीं आ रहा था। फिर ECG मशीन से ECG चेक की, उससे भी हार्ट नहीं आ रहा था। तो उस पेशेंट को भी रिसीव डेड लेबल किया, कि उसका हार्ट रेट आया ही नहीं था किसी दौरान। फिर वो जो डेथ की उसकी न्यूज़ थी वो उनको बताई, तो वो सारे उसके अटेंडेंट्स ग्लूमी हो गए, रोने लग गए ऊंची ऊंची आवाज़ में। सो दैट वाज अ लाइक ग्लूमी एनवायरनमेंट इन द एमरजेंसी रूम। सो वी ब्रेक द बैड न्यूज़ के पेशेंट इज़ रिसीव डेड, ये इसको आप ले जाएं। फिर उन्होंने वो कपड़े में इस बच्चे को लपेटा और वो ले गए रोते रोते। सो उसके बाद तकरीबन ये दो एकदम से कैजुअलिटी केसेस आए थे 9-10 बजे के अराउंड। उसके बाद फिर नॉर्मल पेशेंट्स आने लग गए, कफ फ्लू, ब्रोंको निमोनिया, ब्रोंकियोलाइटिस, डायबिटिक एसिडोसिस, लेकिन पेशेंट कॉन्शियस था, अनकॉन्शियस नहीं था। वो आए, उनको बस शुगर चेक की, शुगर बहुत ज़्यादा हाई थी, तो फौरन उनको इंसुलिन और फ्लूइड्स वगैरह अटैच कर दिए पेशेंट को। सो इस तरह के पेशेंट आते रहे। फिर उसके बाद अराउंड 1 PM दोपहर को एक फीमेल पेशेंट आई है, कोई 10-12 ईयर्स की। सो उसके अटेंडेंट्स उसको लेके आए स्ट्रेचर पे, ये बच्ची ना बात नहीं सुन रही, ये कुछ भी नहीं हरकत कर रही, बिल्कुल स्टिल है। तो हमने पेशेंट को वाकई देखा, तो वो पेशेंट ऐसे बस स्ट्रेचर पे लेटी हुई है, ना वो अपनी बॉडी मूवमेंट शो कर रही है, और इवन उसकी आइज़ भी ना स्टेरी आइज़ सी, कि वो मूव नहीं कर रही थी, बस एक ही जगह स्टिल थी।
तो वो मैं मुझे बड़ा पेशेंट इंटरेस्टिंग लगा। मैंने कहा ये क्या केस हो सकता है। तो जो सीनियर डॉक्टर थी उन्होंने थोड़ी हिस्ट्री ली पेशेंट के फादर से, तो उन्होंने कुछ पेपर से उनके पास, उनको खुद भी इतना नहीं पता था, उन्होंने पेपर दिखाया तो उसमें लिखा हुआ था कि साइकाइट्रिक एवेल्यूएशन पेशेंट की हुई हुई थी। उससे लगा कि पेशेंट को कोई साइकोलॉजिकल मसला हो सकता है। फिर उन्होंने उसके पुराने डॉक्यूमेंट्स देखे कि वो कहाँ कहाँ चेक करवा चुके हैं, तो उसमें ये थोड़ी हिस्ट्री ये थी कि पेशेंट की साइकोलॉजिकल एवेल्यूएशन साइकियाट्रिक डिपार्टमेंट में चल रही थी और वहाँ पर यही लिखा हुआ था कि ये फंक्शनल डिसऑर्डर है इस पेशेंट को कोई। तो वहाँ से जो थे ना सीनियर डॉक्टर, उनको थोड़ा आइडिया हो गया कि ये कन्वर्जन डिसऑर्डर का पेशेंट या फंक्शनल पेशेंट हो सकता है। सो उन्होंने पहले उससे बात किया कि वो बिल्कुल जवाब ना दे, और मैं बस ये देख रहा हूँ कि क्या पेशेंट की प्रोग्नोसिस है या पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है। उन्होंने पहले से बात वगैरह की तो वो नहीं बात करी, उसको स्ट्रेचर से उठाया, उठा के बिठाने की कोशिश की, लेकिन पेशेंट नहीं बैठी, दोबारा लेट गई और उसकी स्टेरी आई थी। सो अभी थोड़ी देरी ये गुजरे तो वो जो सीनियर डॉक्टर थे उन्होंने मुझे कहा कि ना नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब लेके आओ और इसको ना पेशेंट को पास करते हैं। वो ना उन्होंने मुझे कहा, मैं नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब ले आया, वो उसके सामने ना मैं लेके आया, तो उन्होंने कहा कि फ़ौरन उर्दू में कि इसको खुराक की नाली डालो, उसको खुराक की नाली डालो, ये ठीक हो जाएगी। तो वो मुझे लगा शायद वाकई डालनी है उसको, तो मैं उसके पास ले आया और मैं डालने की कोशिश करने लगा। उस साथ ही बच्ची एकदम से उठ के बैठ गई कि नहीं मैं ठीक हूँ, मुझे खुराक की नाली ना डालो। तो मैम ऐसे मुझे देख के कहती कि देखो ये होते हैं फंक्शनल पेशेंट, कि जैसे ही इस तरह का कोई ट्रीटमेंट स्टार्ट करो तो वो ठीक हो जाते हैं। एंड दैट वॉज़ फॉर मी लाइक ए आई ओपनिंग एक्सपीरियंस था। मुझे लग रहा है वाकई कोई शायद पेशेंट का मसला है, लेकिन जैसे ही वो नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब मैं लेके आया उसके सामने और मैंने एक्ट किया कि हाँ मैंने ग्लव्स वगैरह पहने उसके सामने कि अच्छा मैं अब इसको पास करूँगा, और मैंने बस उसके पास लाए ग्लव्स पहने उसके पास ला के पास करने के लिए बस स्टार्ट खड़ा ही हूँ पास, तो साथ ही वो एकदम से उठ के बैठ गई कि नहीं मैं ठीक हूँ, सही गर्दन भी हिलाने लग गई है, सही बात भी करने लग गई है। तो मैंने कहा कि भाई ये सही है, इस तरह के पेशेंट को इस तरह देखा जाता है। साथ ही वो एकदम से पेशेंट ठीक होगी। तो फिर उधर ही सीनियर डॉक्टर ने जो थे पीजी उन्होंने देख लिया कि ठीक है ये बच्चा वाकई फंक्शनल है और इसको साइकाइट्रिक एवेल्यूएशन की ज़रूरत है, तो उन्होंने कहा कि भाई इसको ना आप साइकाइट्रिक डिपार्टमेंट है वहाँ पर ले जाएं। पेज था उनके ऊपर से उन्होंने कॉल लिख दी कि साइकाइट्रिक एवेल्यूएशन इसकी दोबारा कराएँ और इसका ना फर्दर फॉलोअप हो। तो फिर वो पेशेंट चला गया। सो आई वॉज लाइक मुझे देखने में लग रहा था पता नहीं बहुत ही सीवियर इलनेस होगी पेशेंट को, लेकिन वो सिंपल फंक्शनल पेशेंट था, कन्वर्जन डिसऑर्डर था सिंपल। सो उसके बाद तकरीबन 2 बज गए, 2 बजे से ना 2:30 बजे आधे घंटे की ब्रेक होती है, फर्दर लंच ब्रेक आप कर ले, उसके बाद आपने दोबारा अगले दिन के 8 बजे तक एमरजेंसी डिपार्टमेंट में ही रुकना होता है। सो आधे घंटे की ब्रेक के बाद हम दोबारा रिपोर्ट हो गए इन द एमरजेंसी रूम। 2 बजे के बाद सिंपल ओपीडी केसेस भी एमरजेंसी डिपार्टमेंट में आने लगे क्योंकि ओपीडी 2 बजे के बाद क्लोज हो जाती है। सो काफ़ी पेशेंट्स आए, जैसे कि अब एक पेशेंट था आई रिमेंबर, उसको काफ़ी ज़्यादा ना दाने बने हुए थे बॉडी पे, और उसकी हिस्ट्री में ही था कि उसके कोई छोटे बहन भाई थे उनको भी बहुत ज़्यादा दाने थे और वो देखने में स्केबेटिक बरो लग रही थी। तो वो सिंपल था कि उनको स्केबीज था, स्केबीज का ट्रीटमेंट उनको एडवाइस करना था कि इसको ट्रीटमेंट लें आप। तो इस तरह के स्केबीज के कुछ पेशेंट्स आए। उसके बाद एक सेरिब्रल पाल्सी का पेशेंट आया, तो वो पेशेंट भी इसी तरह स्ट्रेचर पे आया इन द एमरजेंसी रूम। तो उसको सेरिब्रल पाल्सी थी, वो देखने में लग रहा था कि सीपी चाइल्ड है। तो अब उसके जो थे अटेंडेंट्स जो फादर थे वो कह रहे थे कि इस पेशेंट को एडमिट कर लें। अब इन द टर्शियरी केयर हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ये होता है कि बहुत ज़्यादा पेशेंट लोड होता है, तो मोस्टली जो होते हैं ना जिनको क्रिटिकली इल होता है, जिनको फ़ौरन इंटेंसिव केयर की ज़रूरत होती है, जिनको जिनकी जान को ख़तरा होता है, उनको एडमिट कर लेते हैं और उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट होता है। अब वो सीपी चाइल्ड स्टेबल था, उसको कोई क्रिटिकल इलनेस नहीं थी, तो हमारे जो सीनियर डॉक्टर्स थे वो बता रहे थे उनको कि इसको कोई टर्मिनल इलनेस नहीं है, ये घर में भी इसका आगे ट्रीटमेंट चल सकता है, तो आप इसको ना घर ही ले जाएं। लेकिन वो इंसिस्ट कर रहे थे कि उसको एडमिट किया जाए और कोई प्राइवेट रूम दिया जाए। सो पहले तो आधा घंटा उनकी काउंसलिंग में चला गया और मैं ये सारी काउंसलिंग देख रहा हूँ उनकी, कि वो बता रहे थे कि टर्शियरी केयर हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल इधर ऑलरेडी फैसिलिटीज कम है और पेशेंट लोड इतना ज़्यादा है, बेड ऑलमोस्ट सारे ऑक्यूपाइड थे वार्ड में, और वो कह रहे थे कि किसी पेशेंट किसी बेड पर डबलिंग करनी पड़ेगी कि एक बेड पर 2 पेशेंट को लिटाया जाएगा उसमें से लिटाएंगे, लेकिन वो कह रहे थे कि हमें कोई प्राइवेट रूम दिया जाए। तो इस तरह की डिस्कशन चलती रही, उन्होंने फिर कहा कि आप ये सब फिजिबल नहीं है, आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाए अगर आपको इस तरह, अगर आप चाह रहे हैं कि इनको बहुत ही प्रोटोकॉल आपको दी जाए, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो प्रोटोकॉल मिलना इस तरह मुश्किल है, क्योंकि बहुत ज़्यादा और पेशेंट्स हैं जो कि ज़्यादा टर्मिनल इल हैं और उनकी ज़िंदगी बचाई जा सकती है, अगर उनको बेड नहीं अवेलेबल होगा तो उनकी ज़िंदगी को ख़तरा होगा, और ये पेशेंट तो ऑलरेडी स्टेबल है, इसको ख़तरे में नहीं है ये बच्चा।
तो इस तरह उनकी थोड़ी बहुत काउंसलिंग वगैरह की, उनको बताया थोड़ा, फिर उस पेशेंट की काउंसलिंग के बाद उनको एडमिट किया और एक वार्ड में शिफ्ट कर दिया। वो वार्ड बिल्कुल ऑक्यूपाइड था, मैं ही जाके शिफ्ट करवा के आया और उसमें बस एक बेड में दो पेशेंट थे। एक पेशेंट के साथ एक छोटा सा बच्चा था, उसको ब्रोंको निमोनिया था, वो पेशेंट था एक साइड पर, दूसरी साइड पर उनके पेशेंट को लेटा दिया क्योंकि ऑलरेडी स्पेस ही नहीं थी उधर। तो वो समझ गए थे कि हॉस्पिटल के हालात इस तरह के हैं कि एक सेपरेट प्राइवेट रूम नहीं मिल सकता उनको। फिर वो सीपी चाइल्ड, उसका उनका इस तरह प्रॉपर ट्रीटमेंट स्टार्ट हो गया उसका उस वार्ड में। उसके बाद दोबारा नॉर्मल केसेस आने लग गए, कफ फ्लू फीवर बच्चों में बहुत ज़्यादा कॉमन है, तो इसी के केसेस आते थे। कोई डायरिया के साथ पेशेंट आ रहा था तो उसका मैनेजमेंट चल रहा था, कुछ पेशेंट आ रहे थे सीवियर डिहाइड्रेशन के साथ तो उनको फ्लूइड अटैच कर रहे थे, इस तरह के पेशेंट आते रहे। फिर शाम को कोई 4:30-4 बजे के अराउंड एक दोबारा पेशेंट आया अनकॉन्शियस फॉर्म में, वो कोई 11 साल का बच्चा था और वन कॉन्शियस था। फ़ौरन उसको लेके आए, बेड पे लेटाया फ़ौरन, मैंने फ़ौरन उसकी BSR चेक की तो उसकी शुगर की 739 पे थी, ये बहुत ज़्यादा हाई थी। इसका मतलब ये था कि बच्चे को डायबिटिक केटोसिडोसिस था और उनसे हिस्ट्री ली तो उन्होंने बताया था कि बच्चे को शुगर है। तो फ़ौरन उसके साथ फ्लूइड्स अटैच किए, उसको इंसुलिन दी, KCL, कैल्शियम ग्लूकोनेट, वो सब फ्लूइड्स वगैरह अटैच किए उसको। और उसके बाद उसकी मॉनिटरिंग स्टार्ट होगी, उसका मॉनिटरिंग चार्ट एक होता है वो लगाया जिसमें हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर, ग्लूकोज, फिर उसका यूरिन का टेस्ट भिजवाते हैं, उसमें चेक करते हैं कीटोन्स हैं कि नहीं, उसके बाद वो पल्स प्रेशर, ये सारा उसका चार्ट बना दिया और उसको मॉनिटरिंग स्टार्ट होगी उसकी। फिर 5 बजे के अराउंड उसको एडमिट किया था, अराउंड 6 से 7 बजे के अराउंड उसकी शुगर डाउन होने लग गई, कम होने लग गई उसकी शुगर नॉर्मल लेवल पे आने लग गई। और अराउंड 8 बजे के अराउंड पेशेंट थोड़ा कॉन्शियस हो गया था, पहले तो रिसीव ही अनकॉन्शियस था। फिर वो डायबिटिक कीटोसिडोसिस वाले पेशेंट की मैनेजमेंट हुई और वो जब थोड़ा स्टेबल हो गया और 4 आवर्स गुजर गए तो उसको फिर पीडियाट्रिक ICU में शिफ्ट कर दिया और वो वहाँ पर उसका ट्रीटमेंट जो वहाँ के डॉक्टर से उन्होंने स्टार्ट कर दिया और वो उसको मॉनिटर कर रहे थे। उसके बाद जैसे 6 बजे, तो 6 बजे के बाद नर्सरी के केसेस आने लग गए, लाइक 4-5 बेबीज़ जो न्यू बॉर्न थे वो उनके अटेंडेंट्स उनको कपड़े में लपेट के लेके आए पीडियाट्रिक एमरजेंसी में कि बच्चे को चेक कर लें ये ठीक है कि नहीं। तो वो पीडियाट्रिक एमरजेंसी वाले रूम में, ये एक साइड पे थोड़ा सेपरेट रूम होता है जिसमें थोड़ी सी नर्सरी होती है, पीडियाट्रिक नर्सरी, उसको पीडियाट्रिक एमरजेंसी की नर्सरी कहते हैं। वहाँ पर एक दो वेंट होते हैं ऑक्सीजन अटैच करने के लिए होती है और थोड़ी सी एवेल्युएशन अगर बेबी की करनी हो तो उस रूम में लेके गए बच्चे को, बच्चे को चेक करते हैं कि हार्ट बीट वगैरह, पल्स वगैरह उसकी ठीक है, एंड न्यूनेटल रिफ्लेक्सेस हैं वो इंटैक्ट हैं। ये चेक 3-4 पेशेंट आए, उनको चेक किया कि वो बिल्कुल ठीक थे तो उन्होंने कहा हाँ ये ठीक है। मोस्टली जब गायनेकोलॉजी में सी सेक्शन से जो बेबीज़ होते हैं उनको अक्सर कह दिया जाता है कि आप पीडियाट्रिक एमरजेंसी में इसकी इवैल्यूएशन करवा के घर जाएं, तो वो इवैल्यूएशन करवाते थे और वो ठीक थे। अब वो सीनियर डॉक्टर उनकी इवैल्यूएशन करें, मैं पीछे से चेक करूँ कि क्या क्या चेक कर रहे हैं वो, और वो मुझे सिखा भी रहे हैं कि नेक्स्ट टाइम जब बच्चे आएंगे तो आपने ये चेक करना है। तो वो उनको चेक किया, उनको भिजवा दिया। फिर शाम के 6 बजे के अराउंड एक बच्चा आया जो कि प्री मेच्योर था, उसकी फाइल पर लिखा हुआ था कि वो 33 वीक्स पर उसकी बर्थ हुई हुई थी और प्री मेच्योर बच्चों में मोस्टली ये मसला होता है कि उनमें सर पैटर्न नहीं बना होता तो उनके लंग्स आप कोलैप्स करने का खदशा होता है। और वो बच्चा जब आया तो स्ट्रेस रख के हमने चेक किया तो वो हल्का हल्की मॉर्निंग की साउंड आ रही थी, एंड मॉर्निंग इज़ अ साइन ऑफ डिस्ट्रेस, तो उस बच्चे को थोड़ा डिस्ट्रेस था। उसको फौरन पीडियाट्रिक एमरजेंसी की नर्सरी में ही ऑक्सीजन अटैच कर दी और उसको ऑक्सीजन पे मेंटेन कर दिया और उन्होंने ऑक्सीजन लगा दी उसको। उसके बाद अब वो उसकी ऑक्सीजन उसको जा रही है बच्चे को ताकि उसका सांस थोड़ा बेहतर हो जाए। और उसके बाद आई थिंक 1-2 आवर के बाद उसको उन्होंने पीडियाट्रिक नर्सरी में शिफ्ट कर दिया क्योंकि वहाँ पर प्रॉपर वेंट्स होते हैं ऑक्सीजन अटैच करने के लिए, वो पूरा एक रूम होता है वहाँ पर, वो स्पेसिफिकली इसी तरह के बच्चों को ट्रीट करने के लिए होता है। फिर 1-2 आवर के दौरान दोबारा बहुत ज़्यादा सारे पेशेंट्स आए, कोई बच्चा था जिसको मिकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम था, किसी को अर्ली ऑनसेट सेप्सिस था। तो इन सब बच्चों में यही हो रहा होता है कि ये इनका ना मॉर्निंग होती है इनके अंदर, आप स्ट्रेस इनके पेट पे लगाएं ना तो आपको थोड़ी सी ना मॉर्निंग की आवाज़ आती है, या ये बहुत तेज़ से सांस ले रहे होते हैं, इनका रेस्पिरेटरी रेट बहुत ज़्यादा होता है। हार्ट रेट चेक करते हैं, हार्ट रेट 140-160 नॉर्मल होता है बच्चों के अंदर, लेकिन इनका हार्ट रेट 180 के अराउंड जा रहा होता है और रेस्पिरेटरी रेट 40-60 नॉर्मल होता है बच्चों के अंदर, इनका रेस्पिरेटरी रेट 70-60 अबव होता है। तो जब 60 अबव होता है रेस्पिरेटरी रेट तो आप पेशेंट को नथिंग पर ओरल NPO कर देते हैं, आप उसको माउथ से कुछ भी नहीं, दूध नहीं पिलाते उस बच्चे को जब तक उसका रेस्पिरेटरी रेट कम ना हो जाए। तो ये इस तरह के 3-4 पेशेंट आए थे।
तो उन सब में मॉर्निंग थी, रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस था, तो उन सब बच्चों को वहाँ पर उन्होंने पीडियाट्रिक एमरजेंसी की नर्सरी में जो एक रूम था वहाँ पर ऑक्सीजन अटैच कर दी। तो जब इस तरह के 6-7 पेशेंट हो गए इकट्ठे, तो उन सबको इकट्ठे जाके पीडियाट्रिक नर्सरी में शिफ्ट करवा दिया, और वहाँ पर जिन बच्चों को ऑक्सीजन की ज़रूरत थी उनको ऑक्सीजन पर अटैच कर दिया। एक बच्चा बहुत ज़्यादा सिक था जिसको मिकोनियम एस्पिरेशन सिंड्रोम था, वो उसका रेस्पिरेट बहुत ज़्यादा था, उसको फ़ौरन पीडियाट्रिक एमरजेंसी की नर्सरी से मेन नर्सरी में शिफ्ट किया, और वहाँ पर उसको वेंट पे बच्चे को शिफ्ट कर दिया। वेंट पर शिफ्ट करने का मतलब ये है कि ETT एंडोट्रेकियल ट्यूब होती है, वो बच्चे के लंग्स में इंसर्ट कर देते हैं टू माउथ, और उस ट्यूब के आगे ना ऑक्सीजन अटैच कर देते हैं, तो वो उसके लंग्स खुद इतना वर्क नहीं कर रहे होते, उसको वेंट के थ्रू ऑक्सीजन मिल रही होती है और उसका ट्रीटमेंट चल रहा होता है। सो 6 बजे से कोई 8-9 बजे के अराउंड ये काफ़ी ज़्यादा नर्सरी के पेशेंट्स आए जिनको इस तरह की प्रॉब्लम्स थी, और उनको नर्सरी में शिफ्ट किया वहाँ पर। आफ्टर डैट रात को 10 PM के अराउंड दोबारा एक बच्चा आया, दैट वाज न्यू बॉर्न, उसकी अभी अभी बर्थ हुई थी इन द सेम हॉस्पिटल, लाहौर जनरल हॉस्पिटल, और उसको पीडियाट्रिक एमरजेंसी में इस तरह कपड़े में लेटा हुआ था, और उसको पीडियाट्रिक एमरजेंसी में लेके आए। तो द फर्स्ट थिंग वी से कि ये साथ में नर्सरी रूम है, इस रूम में ले गए, तो उस नर्सरी वाले रूम में ले गए, और फिर हमने जाके देखा है तो वो बच्चा बहुत ज़्यादा सीख था, अभी न्यू बॉर्न ही था, लेकिन उसका इशू ये था कि उसके ये जो ऑसिपिटल बोन है यहाँ से एक ब्रेन का थोड़ा सा हिस्सा बाहर आया हुआ था, जिसको हम मेडिकल टर्म में इंसेफलोसील कहते हैं। तो मुझे देख के तो वही पिक्चर लगी, लेकिन हम फॉरन डायग्नोसिस नहीं बनाते पेशेंट का। तो उसका कुछ कंजेनिटल मालफॉर्मेशन लग रही थी, उसका फेस भी थोड़ा डिफरेंट शेप का था, और यहाँ से उसका ब्रेन का थोड़ा सा पार्ट बाहर आया हुआ था, और वो बच्चा जो था बिल्कुल उसके हाथ भी डिफरेंट, मतलब कुछ फिंगर्स जॉइंट थी आपस में, एक हाथ पे आई थिंक 6 फिंगर थी, तो वो थोड़ा सा डिसफिगर्ड सा लग रहा था। तो दैट वाज अ ग्लूमी साइट फॉर मी टू सी। तो उन्होंने फौरन बच्चे को थोड़ा चेक वगैरह किया, उसकी हार्ट थी, उसका हार्ट बीट चल रही थी, लेकिन रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस था उसको भी, उसके रेस्पिरेटरी 60 above था, तो उसको ऑक्सीजन अटैच की वहाँ पर ऑन स्पॉट वहाँ पर ही। उसके बाद उसको फिर थोड़ी देर बाद पीडियाट्रिक नर्सरी में शिफ्ट कर दिया गया, और उसके नेक्स्ट 1-2 दिन बाद मैंने जाके उस पेशेंट को देखा, क्योंकि नर्सरी में मेरी पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट में ही ड्यूटी थी, तो मैंने नर्सरी में देखा, तो उसको लेबल किया हुआ था कि इंसेफलोसील था उस पेशेंट को, तो उसका उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट चल रहा था। फिर रात को 11 PM 12 PM के अराउंड मज़ीद 1-2 और पेशेंट आए, नर्सरी के पेशेंट ज़्यादा आ रहे थे, बच्चे जो न्यू बॉर्न थे, क्योंकि रात को 10 PM ऑनवर्ड्स बहुत ज़्यादा डिलीवरीज होती हैं, एक 10 PM टू 2 AM के दौरान बहुत होती हैं, उसके बाद जो होता है टाइम पीरियड 4 AM का, 5 AM का, 6 AM का, इस टाइम पीरियड में भी बहुत ज़्यादा होती हैं। सो इस टाइम के दौरान काफ़ी ज़्यादा न्यू बॉर्न बेबीज़ आ रहे थे, किसी को रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस था, मोस्टली को यही था, और कुछ किसी को कोई कंजेनिटल मालफॉर्मेशन थी, इस टाइप के पेशेंट आ रहे थे। फिर काफ़ी ज़्यादा पेशेंट आए थे जिनकी बर्थ हुई भी थी आउटसाइड ऑफ द हॉस्पिटल, जिन बच्चों की पैदाइश भी सेम लाहौर जनरल हॉस्पिटल में हो जहाँ पर मेरी ड्यूटी थी, तो उनको न्यू इनबॉर्न कहते हैं, जिनकी बाहर हो किसी क्लिनिक वगैरह में हो तो उनको आउटबॉर्न कहते हैं, उनको ऑब्वियसली रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का मसला होता है, तो वो सब प्राइवेट क्लिनिक वाले या फिर हॉस्पिटल वाले उनको कह देते हैं कि किसी अस्पताल में ले जाएँ, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जहाँ पर नर्सरी हो। सो ये LGH में नर्सरी है, तो मोस्टली वो पेशेंट आते थे, उनको इनिशियल असेस करके उनके साथ एक पेज होता था, उस पर लिखा होता था कि जिस डॉक्टर ने भी उसको डिलीवर किया है, जो उन्होंने उनका केस किया उसने क्या लिखा हुआ है, तो मोस्टली ये लिखा होता था कि पेशेंट है रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, प्लीज़ वैल्यूएट द पेशेंट, तो जिसको भी रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है उसको ऑक्सीजन अटैच करनी होती थी और उसको वैल्यूएट करना होता था, और फिर नर्सरी में शिफ्ट करवाना होता था। तो इस तरह के बहुत ज़्यादा पेशेंट को हम शिफ्ट करवाते। फिर अराउंड 12 AM के अराउंड मुझे थोड़ा सा दोबारा 2 बजे के बाद दोबारा थोड़ा टाइम मिला कि मैं खाने की ब्रेक कर लूँ, तो मैं 12:30 तक आधे पौने घंटे की मैंने ब्रेक की, मैं खाना खाया मैंने, उसके बाद दोबारा एमरजेंसी डिपार्टमेंट में हम आ गए और वहाँ पर इसी तरह के केसेस देख रहे हैं। अब आई वाज लाइक के रात को 1-1 बजे के अराउंड लोग आ रहे हैं और सिंपल फ्लू कफ वगैरह की दवाइयों के लिए वो उनको प्रिस्क्रिप्शन लिख के दे रहे हैं हम, मेरा तो फर्स्ट डे था, मुझे इतना पता नहीं था, लेकिन आई वाज लाइक के भाई सिंपल बुखार नज़ला ज़ुकाम वगैरह है, तो रात सुबह के टाइम आके OBD में चेक करवा, लेकिन लोग रात को 12-1 बजे के अराउंड आ रहे हैं, और उनका यही होता था कि सुबह हम ड्यूटी काम वगैरह पर जाते, हमारे पास टाइम नहीं होता कि हम बच्चे को अस्पताल लेके आ सकें, तो उनको फिर काफ़ी लोगों को प्रिस्क्रिप्शन लिख के दी। मैं देख रहा था कि डॉक्टर जो सीनियर डॉक्टर हैं वो क्या प्रिस्क्रिप्शन लिख रहे हैं, मैं जो ड्रग्स थी डिफरेंट उनको याद कर रहा था कि अच्छा जब इस तरह की प्रेजेंटेशन है तो इसमें ये दवाई देते हैं, इसमें ये दवाई देते हैं, क्योंकि मेरा फुल लर्निंग डे था वो। आफ्टर डैट रात को 2 बजे के अराउंड हमें गायनी ऑपरेशन थिएटर से कॉल आई,
गायनी ऑपरेशन थिएटर से कॉल का मतलब ये होता है कि गायनी के ऑपरेशन थिएटर में, एमरजेंसी ऑपरेशन थिएटर में जो भी सी सेक्शन होते हैं एमरजेंसी में, वो ना एक पीडियाट्रिशियन को बुला लेते हैं कि आप ना बच्चे को अवेलुएट कर लें यहाँ पर, क्योंकि जो भी एमरजेंसी में सी सेक्शन होते हैं उनमें ना उनके बच्चों में कोई ना कोई मसला होता है, या तो वो प्रीमेच्योर होते हैं या फिर उनमें कोई सिंड्रोम होने के चांसेस होते हैं, इसीलिए उनकी एमरजेंसी में सी सेक्शन हो रहे होते हैं, वरना तो सब बच्चे नॉर्मली डिलीवर हों, स्पॉन्टेनियस वजाइनल डिलीवरी होंगी, एसवीडी हो। सो 2 बजे के अराउंड कॉल आई, मैं और मैं एक सीनियर डॉक्टर थे, हम लोग गए वो कॉल अटेंड करने, तो हमारे सामने वो एक सी सेक्शन हो रहा है। जैसे सी सेक्शन हुआ तो वो बच्चे को वूम से निकाल के प्लेसेंटा को अटैच करके कट करके वहाँ पर एक प्रॉपर बेड होता है वेंट टाइप, उसके ऊपर बच्चे को प्लेस करते हैं और हम फौरन चेक करते हैं, अगर बच्चे को सांस नहीं आ रहा तो हम उसकी इनिशियल रिसस्टेशन करते हैं, बच्चे की न्यूनेटल रिसस्टेशन कहते हैं जिसको, अगर तो बच्चे को सांस आ रहा है तो सिंपल, अगर वो क्राई कर गया है बच्चा तो फिर वो इसका मतलब है नॉर्मल, अगर क्राई नहीं कर रहा तो हम ट्राई करते हैं कि बच्चा क्राई करे। आपने मूवीज़ में अक्सर देखा होगा बच्चे को उल्टा इस तरह पकड़ के थोड़ा सा पीठ पे इस तरह हिस्सा हल्का हल्का करते हैं, तो वो कह रहे थे उसको। उसके बाद उसके मुँह में सेक्शन डाल के उसके अगर फ्लूइड वगैरह है मुँह में वो फ्लूइड निकालते हैं, तो फिर उसके बाद उसका CPR थोड़ा करते हैं, तो इसी दौरान ये सब करने में बच्चा ना एकदम से क्राई कर जाता है, इसका मतलब बच्चा ठीक है। अगर वो क्राई नहीं करता तो फौरन उसका CPR प्रोलॉन्ग करते हैं, अगर उसका हार्ट बीट बहुत ब्रेडिकार्डिया में है या हार्ट बीट नहीं आ रहा तो उसको एड्रेनालिन लगा देते हैं, तो फौरन ट्राई करते हैं कि किसी तरह बच्चा क्राई कर जाए। तो इस तरह का केस था एक, वो मैं जाके देखा, मैंने फर्स्ट टाइम ऐसे ही होता है कि वो एक PGR और एक हाउस ऑफिसर दोनों जाते हैं, फिर जब एक हाउस ऑफिसर को 5-6 दफ़ा वो कॉल अटेंड कर ले तो उसके बाद वो अकेला जाता है, तो उन्होंने मुझे ऑन स्पॉट ही बता दिया कि अभी तुम फर्स्ट टाइम कॉल अटेंड करने आए हो तो मैं तुम्हारे साथ आया हूँ, सीनियर आया था सीनियर, 4-5 कॉल के बाद तुमने अकेले आना है और ये सारा काम जो मैं करूँगा तुमने अकेले करना है। सो मैं बहुत ध्यान से देख रहा था कि वो क्या कौन कौन से स्टेप्स कर रहे हैं बच्चे को, मतलब पहले उल्टा इस तरह करके थोड़ा सा इस तरह करके उसका कोई फ्लूइड है तो वो बाहर आ जाए, उसके बाद वो सक्शन कर रहे हैं बच्चे की, उसके बाद एम्बू बैगिंग होती है, एम्बू बैगिंग कर रहे हैं उसको ऑक्सीजन आ जाए, उसका हार्ट बीट चेक कर रहे हैं, CPR कर रहे हैं उसको। तो इसी दौरान अगर बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाता है तो वेल एंड गुड। उसके बाद अब हमारा मेरा जो फर्स्ट केस था वो बच्चा इतने में करने में ना उसको थोड़ी सी सक्शनिंग किया उस बच्चे की, थोड़ी सी एम्बू बैगिंग की है और थोड़ा सा CPR किया है, तो ये करने में ना बच्चा क्राई कर गया था, वो बच्चा क्राई किया, साइनोज नहीं था बच्चा, नॉर्मल था वो, तो वो ठीक हो गया बच्चा था, बच्चा वो प्री मेच्योर ही, उसका सी सेक्शन इसी वजह से हो रहा था कि वो थोड़ा प्री मेच्योर था, आई थिंक 36 वीक्स था, 37 वीक्स अबव नॉर्मल होता है, तो 1 वीक ही कम था, इतना ज़्यादा मसला नहीं था, लेकिन उसकी सी सेक्शन हो रही थी, तो वो बच्चा इतने स्टेप्स करने में वो क्राई कर गया। तो फिर उसको विटामिन के का इंजेक्शन था, वो उन्होंने कहा कि ये तुमने लगाना है, तो मैंने फिर वो उसके टांग पे ना ये जौन सा होता है टांग के ऊपर उन्होंने कहा कि ये लगाओ, 1 cc की सिरिंज थी, उसमें 10 यूनिट था विटामिन के, वो विटामिन के मैंने उसको बच्चे को लगाया, तो ये काम हमने इतना करना था कि बच्चा अब ठीक है। ये क्या है कि हम लोग एक नोट्स होते हैं, एक फाइल होती है, उसमें पीडियाट्रिशियन नोट्स होते हैं, उसमें पीडियाट्रिशियन नोट्स डाले, एपगार स्कोर होता है, ये एपगार स्कोर में APGAR से सब वर्ड्स ना एक एक टर्म बनती है, वो हमने बताया कि उसकी अपेयरनेस कैसी थी एट बर्थ, फिर ग्रीमेंस कैसी थी, पल्स कैसी थी, रिस्पिरेशन कैसी थी, एक्टिविटी कैसी थी उसकी, उसके सबका स्कोर होता है, एपगार स्कोर लिखा हमने, नोट्स डाले, उस पर स्टैंप करनी होती है अपनी और साइन करने होते हैं, वो किए। उसके बाद हम लोग दोबारा एमरजेंसी रूम में आ गए। इसी तरह ये मुझे अंदाज़ा हो गया कि कॉल भी किस तरह अटेंड करते हैं गायनेकोलॉजी की। फिर 3 AM ऑनवर्ड्स पेशेंट आ रहे हैं माइल्ड सिम्टम्स के साथ, किसी को कफ है, फ्लू है, किसी को बुखार है। फिर आई रिमेम्बर एक बच्चा आया था जिसने कॉइन इंजेस्ट कर लिया था, तो वो आए हुए हैं कि वो पेरेंट्स आए हुए हैं कि इसने बच्चे ने ना 2 रुपये का सिक्का निगल लिया और उसके अंदर है, तो अब उसको हम देख रहे हैं कि अच्छा ये है। इसके बाद में उन्होंने एक्सरे करवाया कि इस बच्चे का ना एक्सरे करवा के लाएँ आप, तो उसको एक्सरे करवाने के लिए भेजा, तो वो वाकई उसके अंदर था, उसकी ना इंटेस्टाइन में गया हुआ था, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एक सिक्का नज़र आ रहा था इस तरह। उसके बाद मजीद 5 बजे के अराउंड एक और बच्चे को लेके आया अटेंडेंट्स कपड़े में लपेट के कि ये बच्चा अभी अभी पैदा हुआ है, इसको ज़रा चेक करें। तो वो बच्चा कहीं बाहर ही किसी हॉस्पिटल में हुआ हुआ था, लेकिन बच्चे का सांस नहीं चल रहा था, उसका हार्ट बीट भी नहीं थी, उसको फौरन पीडियाट्रिक एमरजेंसी की नर्सरी में वेंट पे लटाया, फौरन जाके उसका हार्ट रेट चेक की, उसको CPR थोड़ा किया 15 मिनट, लेकिन वो बच्चे का हार्ट नहीं आया, तो उनको हमने कह दिया कि ये रिसीव डेड है, यहाँ पर जब आया था तो पहले ही फोत हो गया हुआ था। तो वो पेशेंट को फिर उसके अटेंडेंट्स लेके चले गए। इसी तरह के कुछ केसेस आते रहे। फिर आई स्टिल रिमेंबर के सुबह के 6 बजे के अराउंड भी लोग आ रहे थे नज़ला बुखार जुकाम की दवाई लेने के लिए, और मेरा तो फर्ज था, मुझे आइडिया नहीं था कि लोग इस तरह भी करते हैं, लेकिन एक ही बात मेरे माइंड में आई थी कि भाई नज़ला बुखार है, आराम से आगे OBD में चेक करवाओ, 8 बजे के सुबह 6 बजे आ रहे हैं। तो
इस तरह के काफ़ी पेशेंट आए थे। उसके बाद 7 बजे के बाद दोबारा से एकदम से इन्फ्लक्स ज़्यादा हो गया पेशेंट का। 7 बजे से ऑनवर्ड 8 बजे गई, जो 1 आवर की विंडो थी, इसमें बहुत ज़्यादा पेशेंट आए जल्दी से। मोस्टली को कफ थी, किसी को नमोनिया था, किसी को रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस था। अब जिन बच्चों को रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस था, जिनकी एज 10 साल है, 8 साल है, 9 साल है, इस एज में है, तो उनको नेबुलाइज करवाते हैं। वहाँ पर एटम होता है जिससे नेबुलाइज करवाते हैं। तो मैं मोस्टली उनकी स्लिप पे, मुझे वो कहता था कि इस तरह स्लिप पे ना लिखो, क्योंकि मुझे इतना आइडिया नहीं था कि फर्स्ट डे में क्या करना होता है। तो उनकी स्लिप पे मैं लिख रहा हूँ कि ये एटम से 0.2 cc से नेबुलाइज करें, 0.5 cc से, 1 cc से। और वो वहाँ पर फिर जाके, उधर नेबुलाइजर मशीन होती है, वहाँ से वो बच्चे को नेबुलाइज करते हैं। फिर इस तरह 2-3 बच्चों को नेबुलाइज करवाया। वो बच्चे का जब सांस बहाल हुआ, थोड़े बेहतर हुए, उसके बाद उनको सेफ्ट्राइएक्सोन या एमिकेसिन जैसे इंजेक्शन लगवाए उनको। तो इस तरह वो फिर उनकी हालत बेहतर हो गई थी। उनको में से जिसको एडमिट करने की ज़रूरत थी उनको एडमिट किया, बाकियों को मेडिसिन लिख के डिस्चार्ज कर दिया। फिर इसी दिन एक बच्चा आया, आई रिमेंबर 7:45 के अराउंड। वो बच्चा ना बिल्कुल फ्लश कर रहा था, रेडिश हुआ हुआ था। और वो उन्होंने कहा कि इस बच्चे को ना रिएक्शन हो गया, एलर्जी हो गया, कोई इस तरह का कह रहे थे वो कि एलर्जी हो गया। तो जब इस तरह के पेशेंट आते हैं जिनको नज़र आ रहा था कि कोई एलर्जी हुई है, रिएक्शन हुआ है, फ्लश कर रहे हैं, तो उनको वो सोलोकॉर्टिफिक इंजेक्शन होता है, वो सोलोकॉर्टिफिक इंजेक्शन लगवाया। वो हम एक स्लिप होती है एमरजेंसी की स्लिप, जो बनवा कर लाते हैं, वो अगर आप नहीं बनवाएंगे उसके बगैर तो आपका ट्रीटमेंट ही नहीं होता। तो उस स्लिप के ऊपर हम डॉक्टर से लिख देते हैं कि ये सोलोकॉर्टिफ इंजेक्शन है या कोई भी इंजेक्शन है, ये लगाएं, 7 टाइम कर देते हैं। फिर वो उसी एमरजेंसी रूम में ही स्टाफ होता है, नर्सिंग स्टाफ होता है, वो उस पर देखते हैं जो ऑर्डर्स डॉक्टर ने दिए हैं, वो उसको फुलफिल करते हैं, फिर वो इंजेक्शन वगैरह लगा लेते हैं। तो इस तरह उसको इंजेक्शन लगाया, तो आई थिंक 7:45 के अराउंड लगे, और 8 बजे के अराउंड 15 मिनट में ही वो बच्चा बेहतर हो गया था। और मेरी आंखों के सामने मैं उसको देख रहा था कि अभी इस तरह फ्लश करता हुआ है बच्चा, और 15 मिनट में ही ठीक हो गया। आफ्टर दैट द लास्ट केस आई सा ऑन माई फर्स्ट डे ऑफ हाउसिंग एंड प्रोबेबली द मोस्ट मेमोरेबल वन, आई थिंक 15 मिनट्स रह गए थे मेरी ड्यूटी एंड होने में। 8 बजे के बाद न्यू डॉक्टर्स की टीम ने आना था और हमारा ड्यूटी एंड हो जानी थी। सो 15 मिनट्स रह गए थे, तो 2 पेरेंट्स आए हैं, मदर एंड फादर, और वो रो रहे हैं, उनकी आंखों से आंसू आ रहे हैं, और उन्होंने बच्चे को उठाया हुआ है, 10-11 साल का बच्चा था, रोते हुए आए हैं। और आते साथ उन्होंने कहा, डॉक्टर साहब इस बच्चे को देखें, बच्चे को देखें, हमें खदशा है कि इसकी ना गर्दन की हड्डी टूटी है, ये उन्होंने एग्जैक्ट वर्ड के। तो हमने कहा, क्या हुआ इसको? कह रहे थे कि ये बच्चा ना शरारतें कर रहा था, गर्म छलांगे मार रहा था, तो उसकी गर्दन मुड़ गई है। तो वो बच्चा था, उसकी ना इस तरह गर्दन टर्न हुई है फुल, वो बिल्कुल नहीं हिल रही, और उसको ज़रा सा विस्तार करें तो वो रो रहा है, बहुत पेन में है वो बच्चा। और वो कहते हैं कि हमें डॉक्टर साहब बच्चा ऐसी गर्दन की हड्डी टूट गई है, डॉक्टर साहब प्लीज़ को बचा लें। वो मदर जो होता है ना बिल्कुल रो रही हैं एक तरह से वो, और उसके फादर भी आंखों में आंसू हैं। तो अब मैं वहाँ पर, वो सीनियर डॉक्टर हैं PGR, तो उन्होंने फ़ौरन ना, मैं सबसे आगे बैठा हुआ था, तो उनकी पर्ची ना मैंने फ़ौरन पकड़ी। तो मैम ने मुझे कहा, जो हमारे सीनियर डॉक्टर थे, उन्होंने कहा कि फ़ौरन इसको ये इंजेक्शन लिखो, दैट वाज अ मसल रिलैक्सेंट। तो अब मैं भी सोच में हूँ कि पता नहीं क्या इसकी हड्डी को हुआ, वो एक्सरे करवाना पड़ेगा, ये वो। तो उन्होंने कहा कि इसको ना ये इंजेक्शन है मसल रिलैक्सेंट, ये लिखो, इसको ना मसल स्पैज्म हो गया। तो मैंने कहा, मे बी ये मसल स्पैज्म होगा, क्योंकि मुझे इतना एक्सपोजर नहीं था, अभी फर्स्ट टाइम ही था मेरे लिए। तो मैंने वो एक इंजेक्शन उन्होंने स्पेसिफिक मुझे बताया और उसकी डोज बताई, मैंने वो फ़ौरन लिखी। तो और मैंने उनको कहा कि ये ना सामने नर्स है, ये ना इनसे इंजेक्शन लगवाएं। तो वो उसकी मदर अभी भी रो रही हैं, वो परेशान है कि डॉक्टर साहब इसका एक्सरे कराएंगे, इसकी हड्डी को क्या मसला हुआ पता लगे। मैंने कहा, आप ना, मैंने उनको थोड़ा काउंसिल किया, क्योंकि एमरजेंसी में मोस्टली जो काउंसलिंग वाला ज़्यादा पार्ट होता है वो हाउस ऑफिसर्स को करना पड़ता है, क्योंकि PGR मोस्टली ऑर्डर्स दे रहे होते हैं। तो मैंने उनकी थोड़ी काउंसलिंग की, मैंने कहा परेशान ना, एक मिनट रुके, हम बच्चे को देखें, आप पहले टीका लगवाएं, इसका एक्सरे भी करा लेते हैं। तो वो अब गई हैं, वो डिक्लोरन टीका था और एक दो और थे, वो इंजेक्शन लिखे मैंने, वो गए हैं सिस्टर के पास, उन्होंने वो इंजेक्शन लगाए हैं बच्चे को। और एग्जैक्टली आई स्टिल रिमेंबर के कोई 15 मिनट के बाद ही ना, वो मैं वैसे ही अब जाने लगा था, मैं हम उठ रहे, वो न्यू डॉक्टर्स की टीम आ गई भी थी 8 बजे के अराउंड, अब हमने जाना था वापस। तो मैं जाने लगा, तो मैंने वैसे ही नज़र घुमा के देखा कि भाई वार्ड में कोई पेशेंट रहता तो नहीं है। तो वहाँ पर वो बच्चा बैठा हुआ, एक बेड था, उसके इर्द गिर्द के मदर साथ बैठी हैं, पापा उसके जो थे फादर वो सामने खड़े हुए थे, और बच्चा इस तरह हंस रहा है, इस तरह गर्दन घुमा घुमा के इधर उधर देख रहा है, बिल्कुल हंस रहा है बिल्कुल। तो दैट लुक ऑफ दैट चाइल्ड, जिस तरह मुझे फिर मेरे माइंड में एकदम से रिवाइंड हुआ, जैसे वो आए थे मेरे सामने एमरजेंसी में रोते हुए पेरेंट्स, और बच्चे की कैसे गर्दन स्टिफ हुई हुई थी बिल्कुल, और उनको खदशा था कि पता नहीं गर्दन की हड्डी टूट गई है, क्या हुआ, वर्टिब्रा का मसला हुआ है। और एक सिंपल मसल रिलैक्सेंट और पेन किलर उसको लगवाया, और बच्चा इस तरह गर्दन पूरी घुमा रहा है, मेरे सामने इस तरह गर्दन घुमा रहा था, और उसके जो मदर है वो उसकी आंसू उनके ख़त्म हो गया, फादर के भी।
तो मैं जाने लगा था, वो टीम भी जो सीनियर वगैरह सब चले गए थे, मैं अकेला ही एंड पे था, मैंने भी जाने लगा था। तो मैं वापस गया उनके पास, तो मैंने कहा कि बच्चा ठीक है अब आपका? वो जो उनकी स्माइल आई ना एकदम से बेड पे, कहे जी डॉक्टर साहब बच्चा आप ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया कहने लग गया मुझे वो। तो मैंने कहा नहीं नहीं परेशानी की बात नहीं है। तो फिर अब बच्चा ये टीका लगे ही ठीक हो जाएगा, इसको बस मसल स्पैज्म हुआ था, इसकी हड्डी का मसला नहीं हुआ था, वो ठीक थी इसकी वर्टीब्रा। तो अब ये मसल स्पैज्म रिलीफ हो गया, हम इंजेक्शन से हो गया, इंशाल्लाह भी ठीक हो जाएगा इसका। फिर एक्सरे वगैरह करवाने की ज़रूरत नहीं है, एक्सरे तब होता है जब वाकई में मसला होता है, और मसला होता है तो ये इतनी जल्दी ठीक ना होता, ये बस एक जनरल सा स्पैज्म था। उसके बाद अब आपने अगर एक्सरे अपनी तसल्ली के लिए करवाना है तो आप करा सकते हैं, वो दूसरे डॉक्टर्स की टीम आ गई, आप उनसे कंसल्ट कर लें, लेकिन आपका बच्चा ठीक है। तो ये वगैरह मैंने कहा, उन्होंने थोड़ा शुक्रिया वगैरह अदा किया। उसके बाद फिर मैं वहाँ से चला गया। तो अब वो जो वापस जाते हुए हॉस्पिटल से निकलने का टाइम था ना, मैं उसी के बारे में सोचता आ रहा, मेरे माइंड में वो फ्लैशबैक आ रहा था कि किस कंडीशन में वो आए थे, एंड विद इन 15 मिनट्स वो आते हुए क्या सोच रहे थे कि बच्चे की गर्दन की हड्डी को मसला हो गया है, क्या हो गया, और 15 मिनट्स में बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया, उसकी गर्दन इससे से घूम गया। तो एक एड्रेनलिन रश सा एकदम से मुझे आया। तो आई नो कि मैंने 24 आवर्स ड्यूटी की हुई थी, आई वाज काफ़ी टायर्ड, और ईआर की जो कॉल्स होती हैं वो काफ़ी हेक्टिक होती हैं, बहुत ज़्यादा आपको काम करना पड़ता है। एक तो इतने ज़्यादा केसेस मैंने फर्स्ट डे में ही देखे कि वो कहते हैं ना फ्लडिंग ऑफ नॉलेज हो रहा था, कि ये चीज़ें मैंने सारी MBBS में पढ़ी हुई थी और वो अब मेरे सामने एक दिन में पेशेंट्स की फॉर्म में नज़र आ रही थी। तो वो इतनी अच्छी लर्निंग हो रही थी ना, और मैं 24 घंटे में इतने ज़्यादा वो पेशेंट देखे हुए थे ना, आई थिंक 24 आवर में 500,000 के अराउंड तक पेशेंट देखे होंगे। इतने ज़्यादा पेशेंट आते हैं ना कि आपको पता ही नहीं चल रहा होता, इतने ज़्यादा आ रहे हैं फ्लो में ही जा रहे हैं। तो वो सारी जो एग्जॉशन थी वो एकदम से वो आखिरी पेशेंट को देख के ना जो इंस्टेंट रिलीफ हुआ उसको, उसमें वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई थी। तो मैं इतने अच्छे मूड में फिर वहाँ से गया। सो इस तरह मेरा फर्स्ट डे ऑफ हाउस जॉब था एंड हुआ। सो दैट्स प्रीटी मच इट फ्रॉम माय फर्स्ट डे ऑफ हाउस जॉब, ऑल द केसेस आई सॉ एंड ऑल द एक्सपीरियंसेस आई गेट। होप यू गेट समथिंग आउट ऑफ इट एंड लर्न समथिंग न्यू। इफ यू डिड, सब्सक्राइब टू द चैनल एंड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम टू सी मोर कंटेंट लाइक दिस। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय बाय।